हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फोन में बहुत ही सिंपल तरह से नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज या सेट कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इसी वीडियो में आपको बताने वाले हैं। वीडियो की पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और छोटे छोटे सिंपल सिंपल स्टेप है जो आपको देखनी है, फॉलो करनी है। तो फ्रेंड, आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नोटिफिकेशन रिंगटोन के लिए आप सबसे पहले अपने फोन की सेटिंग ऑन करेंगे। यहाँ आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड का। इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन का। यहाँ से आप अपने नोटिफिकेशन रिंगटोन यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है रिंगटोन साउंड। इस पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपनी कोई भी रिंगटोन एक सिलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, इसी प्रकार आप अपने फोन में बहुत सिंपल तरह से नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज या सेट कर सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।